हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल AKB टेक में स्वागत है। मैं आज एक न्यू और इंटरेस्टिंग वीडियो के बारे में बताने वाला हूँ, जो आपको कुछ दिनों पे या आने वाले दिनों पे आपको ऐसी प्रॉब्लम आती रहती है। बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है, लेकिन इसका प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें ये किसी को नहीं पता होता है। तो मैं एक ऐसी बात बताने वाला हूँ जिससे आपकी वीडियो, अगर आप देखते हैं, वीडियो देखने के शौकीन है, तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए मैं वीडियो की शुरुआत करता हूँ। लेकिन वीडियो की शुरुआत करने से पहले दोस्तों, मैं आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला, क्योंकि आने वाली जो भी मेरी नई इंटरेस्टिंग वीडियो आए, उस पर आपको जो भी अपडेट दूँ मैं, उसे आप तुरंत पा सकें और मेरी वीडियो को देख सकें। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो में आज बताने वाला हूं कि अगर आप वीडियो किसी भी वेबसाइट वगैरह से डाउनलोड करते हैं, तो आपको उस वीडियो को देखने में कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन बहुत से वीडियो ऐसी होती हैं कि जिसमें आपको वीडियो तो चलेगा, लेकिन उसमें आवाज़ नहीं आता। आप बहुत परेशान होंगे, लेकिन उसमें आवाज़ आप नहीं ला पाएंगे। तो उसका आवाज़ लाने के लिए मैं आज आपको एक प्रॉब्लम आता है, एक एरर लिखा रहता है कि वीडियो EAC3 नॉट सपोर्टेड। तो इसका समाधान मैं आज लेकर आया हूं दोस्तों। तो आप सभी का अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है EAC3 प्रॉब्लम, तो आप इस जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। वीडियो को पूरा देखिए, लास्ट तक देखिए, और वीडियो को स्किप ना करिए, नहीं तो आपको कैसे सॉल्व करना है ये आप नहीं कर पाएंगे। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको। देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ पहले कि कैसा है, कौन सा वीडियो सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, कैसा क्या लिख रहा है। देखिए, मैंने म्यूजिक फाइल में एक वीडियो रखा है। ये देखिए, मैं इसे प्ले करता हूँ तो देखिए इसमें ये वीडियो चलने लगा, लेकिन ये इसका साउंड नहीं आ रहा है। इसके देखिए साउंड नहीं आ रहा है, और मैं आपको आवाज़ फुल करके दिखा देता हूँ। और देखिए मेरा फुल है, जबकि तो इसका साउंड नहीं आ रहा। मैं ज़्यादा वीडियो दिखा नहीं सकता, क्योंकि इसके कॉपीराइट आने का बहुत चांस रहता है, इसलिए मैं ज़्यादा वीडियो दिखा नहीं सकता। तो अब मैं देखिए इसे किसी और ऐप से ओपन कर लेता हूँ। देखिए मेरे पास MX प्लेयर है, मैं MX प्लेयर से ओपन करता हूँ। देखिए यहाँ पे एरर आएगा एक को, देखते रहिएगा। देखिए यहाँ पे आ गया। देखिए यहाँ के एरर आया था कि EC3 फाइल नॉट सपोर्टेड, ऐसे लिख कर आता है। तो आपको इसका समाधान कैसे करना है, कैसे आप करेंगे, तो मैं बताता हूँ कैसे करना है। तो चलिए मैं बताता हूँ। इसकी वीडियो स्टार्ट हो रही है, लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है, आपको सीधे प्ले स्टोर में चले जाना है। मैं बहुत छोटा सा एक ऐप बताऊँगा जिसको आपको फॉलो करना होगा। उस ऐप को इंस्टॉल करके आप देखेंगे कि वो और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी, वीडियो चल जाएगा। तो मैं आपको बताता हूँ क्या कौन सा ऐप है। लेकिन वीडियो को देखिए दोस्तों, मैं मेहनत करता हूँ आपको वीडियो बनाने के लिए। वीडियो बनाने में समय लगता है दोस्तों, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़ दोस्तों, सपोर्ट करें मुझे। तो आपको सर्च करना होगा एक्स प्लेयर सर्च करना होगा, और ये इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं इसे ओपन करके दिखा देता हूँ कैसा है ये देखिए हो गया। अब देखिए मैं दिखाता हूँ कि आपको, देखिए म्यूजिक फाइल में मैंने रखा था, पहले बताया था। एक ऐड आ रहा है, इसे मैं काट दूंगा इसे। देखिए म्यूजिक फाइल में था, अब मैं इसे प्ले करता हूँ। ये देखिए आवाज़ आ रहा है। मैं आपको फाइल में भी चेक करा देता हूँ, फाइल में चल के। नहीं, आप लोग सोचेंगे ये फेक वीडियो है। फेक वीडियो नहीं दोस्तों, एक बार ट्राई करिएगा ज़रूर। आपको ये अगर ये एरर आ रहा है EAC3 फाइल का अगर एरर आ रहा है, तो आप ज़रूर सॉल्व कर पाएंगे। देखिए मैंने म्यूजिक में रखा था, ये देखिए यही था। मैं इसे एक्स प्लेयर से ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए एक्स प्लेयर है, ये एक्स प्लेयर से ओपन कर रहे हैं। देखिए आवाज़ आ गया, सब कुछ सही आ रहा है, देख लीजिए ना दोस्तों। तो वीडियो में बस इतने हैं दोस्तों। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें लोगों तक। Thanks. Love you.